तो फाइनली दोस्तों हमने टैपेड कवर को लिया खोल। अब देखें दोस्तों, ये होते हैं इसके टैपेड। ये एक देखिए, एक टैपेड बिल्कुल ढीला है जैसे आप देख रहे हैं, दूसरा टैपेड अपनी जगह पे ठीक है। तो इसका मकसद है कि इसके अंदर जो है मसला टैपेड का था, जिसकी वजह से भाई को मैकेनिक ने बोला था इंजन का आपका मसला सारा ख़राब हो चुका है। अब जो है हम टैपेड इसके पंजा पट्टी के बोल्ट खोलेंगे। 3 अंदर 12 के बोल्ट होते हैं। तो दोस्तों आपने वीडियो में बने रहना इंशाल्लाह। मैं कोशिश करूंगा, जो तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगा आप खुद घर में भी इस तरीके से अपनी बाइक का मसला हल कर सकते हैं। ये देखिए, ये 12 नंबर के चाबी पाना है जिससे हम जो है इसके बोल्ट खोलेंगे। ये 3 अदद बोल्ट खोल के हम आपको आगे की डिटेल शेयर कर। तो दोस्तों बोल्ट खोलने के बाद हम जो है इसकी पंजा पट्टी को निकालेंगे बाहर। तो दोस्तों